जंगल में एक छोटी सी छिपकली फंस गई थी भारी पत्थर के नीचे। कोई तो मदद करो यार, लेकिन घबराओ मत, हमारा रंग बिरंगा तोता आ गया था उसे बचाने। बचने के बाद दोनों ने मिलकर एक नया पेड़ लगाया, सच्ची दोस्ती का पेड़। थोड़े ही दिनों में पेड़ बड़ा हो गया और उस पर लगे प्यारे प्यारे फल, क्या नजारा था। पर तभी अचानक तूफान आ गया और सब कुछ हिलने लगा। तोते ने अपने पंख फैलाए और अपने दोस्त और पेड़ को बचाने में लग गया। लेकिन अफसोस, पेड़ तूफान में टूट गया और दिल भी थोड़ा सा टूट गया। पर देखो, जहां उम्मीद होती है वहां एक नया पौधा फिर से उग ही आता है। अगर तुम्हें ये कहानी पसंद आई हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब करके हमें हिम्मत जरूर देना।